हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय वीडियो लेक्चर। टुडे आई एम गोइंग टू टॉक ऑन मल्टीमीडिया ऑथरिंग टूल। बट बिफोर गोइंग टू स्टार्ट माय सेशन, आई जस्ट वांट टू पास वन इंफॉर्मेशन दैट दिस वीडियो लेक्चर आई एम प्रिपेयरिंग बेस्ड ऑन SBTE सिलेबस फॉर डिप्लोमा कोर्स। Now let's start our topic. So multimedia authoring tools, let's see the definition of the multimedia authoring. So multimedia authoring says that it's a process of assembling different types of media content. So multimedia authoring is a process of assembling. Assembling means collecting and combining. So multimedia authoring is a process of assembling different types of media contents. What are the different types of media content here? Text, audio, image, animation, video. Dear friends, these all are called multimedia components or element. So this all media content going to be assembled with our information, show that our information become inattractive by using this multimedia authoring tools. मैं ये यहाँ पर आपको बताना चाह रहा हूँ कि मल्टीमीडिया ऑथरिंग जो होते हैं, मल्टीमीडिया ऑथरिंग एक प्रोसेस है जिसके द्वारा हम लोग मल्टीमीडिया कंपोनेंट्स को हम लोग क्या करते हैं, असेंबल करते हैं विथ आवर इंफॉर्मेशन। क्यों करते हैं? क्योंकि हमारा जो इन्फॉर्मेशन फाइनल जो आउटपुट बने, जो इसको असेंबल करने के बाद, वो इन्फॉर्मेशन इन अट्रैक्टिव इन नेचर हो, जिससे लोग पसंद करें और हमारा इन्फॉर्मेशन हर लोगों के पास पहुंच सके। सो मल्टीमीडिया ऑथरिंग टूल्स जो होते हैं वो हमें मदद करता है इस टाइप का इन्फॉर्मेशन और मल्टीमीडिया फाइल को बनाने के लिए। सो अगेन मैं इस चीज़ को आपके सामने बताना चाह रहा हूँ, फिर से मैं इस चीज़ को आपके सामने बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि मल्टीमीडिया ऑथरिंग इज अ प्रोसेस ऑफ असेंबलिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ मीडिया कंटेंट लाइक टेक्स्ट, ऑडियो, वीडियो, इमेजेस, एनिमेशन as a single stream of information with the help of various software tools which are available in the market. यानी कि बहुत जो software tools बहुत सारे available market में है, उसके द्वारा हम लोग क्या करेंगे, multimedia element को हम लोग क्या करेंगे, अपनी information के साथ assemble करके एक final information, हम लोग एक final हमारा multimedia file बनेगा जो in attractive in nature होगा। दूसरे वर्ड में कहता है कि मल्टीमीडिया ऑथरिंग टूल्स गिव्स अस अ इंटीग्रेटेड एनवायरनमेंट, यानी कि इट्स प्रोवाइड अ इंटीग्रेटेड एनवायरनमेंट वेयर वी आर गोइंग टू बी डू द मल्टीमीडिया वर्क। फिर से मैं इस बात को रखना चाह रहे हैं आपके लिए, मल्टीमीडिया ऑथरिंग टूल्स क्या है, प्रोवाइड अ इंटीग्रेटेड एनवायरनमेंट। इंटीग्रेटेड एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है जहां पर हम लोग क्या करते हैं, मल्टीमीडिया जो एलिमेंट्स है जिसको हम लोग एक साथ ज्वाइन करते हैं और फिर हम लोग एक मल्टीमीडिया फाइल को बना पाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट ये कहता है मल्टीमीडिया ऑथरिंग इट गिव्स द फ्रेमवर्क फॉर ऑर्गेनाइजिंग एंड एडिटिंग कंपोनेंट ऑफ द मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट। सो इफ यू वांट टू डू एनी मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट देन वी मस्ट यूज द मल्टीमीडिया ऑथरिंग टूल्स बिकॉज इट गिव्स द फ्रेमवर्क for organizing and editing the components of a multimedia project. Last point है जो इसमें बताने का कोशिश किया जा रहा है कि it's enable the developer to create an attractive presentation by combining multimedia components. That means by using these tools we are able to be create a an attractive presentation by combining multimedia elements. Then what are the multimedia elements here?
text, audio, video, graphics and animation. These are the basic multimedia elements. So we are going to be combine this with our information and finally we have to represent. So this is the basic definition of the multimedia authoring. Now some basic features of the multimedia authoring tools, we have to see one by one what is the basic features of the multimedia authoring tools. Let's start with first, that is called editing features. So most authoring environment and packages exhibit capability to create, edit and transform different kinds of media that they support. In a simple way I can say that editing feature is one of the basic feature of the multimedia authoring tools, which helps the developer to edit and to create the multimedia project. यानी कि इसके द्वारा हम लोग एडिट कर पाते हैं या क्रिएट कर पाते हैं या उसमें कुछ हम लोग मॉडिफिकेशन कर पाते हैं, चेंजेस कर सकते हैं इस फीचर्स के लिए इस्तेमाल करके. सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट सॉफ्टवेयर विच अलाउज दिस फीचर इज माइक्रोमीडिया फ्लैश विच हैज इट्स ओन साउंड एडिटर. सी हियर, माइक्रोमीडिया फ्लैश इज अ मल्टीमीडिया ऑथरिंग टूल सॉफ्टवेयर विच हैज इट्स ओन साउंड एडिटर. बाई यूजिंग दिस साउंड एडिटर वी आर एबल टू एडिट एंड मैन्यूपुलेट, और वी कैन से दैट वी आर एबल टू चेंज आवर साउंड क्वालिटी ऑल्सो. नेक्स्ट वी हैव ऑर्गेनाइजिंग फीचर. सो ऑर्गेनाइजिंग फीचर क्या कहता है, दिस द प्रोसेस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन डिजाइनिंग एंड प्रोडक्शन ऑफ मल्टीमीडिया इन्वॉल्व्स टू थिंग्स. क्या कहता है, प्रोसेस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन डिजाइनिंग एंड प्रोडक्शन ऑफ मल्टीमीडिया इन्वॉल्व्स टू थिंग्स, वन इज कॉल्ड नेविगेशन डायग्राम एंड अदर वन इज कॉल्ड फ्लो चार्टिंग. यानी कि मल्टीमीडिया फाइल को या कोई प्रोजेक्ट को, मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट को हम लोग बनाना चाहते हैं तो हमें ये ऑर्गेनाइजिंग फीचर्स जो है होता है हमें दो चीज़ों में मदद करता है. एक होता है, पहला फीचर्स क्या है हमें ऑर्गेनाइजिंग फीचर्स के अंदर में, पहला चीज़ क्या हमें मदद करता है, नेविगेशन डायग्राम जिसको हम लोग बोलते हैं स्टोरी बोर्डिंग, एंड नेक्स्ट हमारा है फ्लो चार्टिंग. अब ये दोनों कैसे मदद करता है वो हम लोग देखेंगे. सम ऑफ द ऑथरिंग टूल्स प्रोवाइड सिस्टम ऑफ विजुअल फ्लो चार्टिंग टू शो योर प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर एंड अ माइक्रो लेवल. यानी कि कुछ ऐसा मल्टीमीडिया ऑथरिंग टूल्स जो होते हैं जो विजुअली, जो अभी हम लोग मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट काम कर रहे हैं, मल्टीमीडिया पर जो भी हम लोग काम कर रहे हैं उसको माइक्रो लेवल में स्टोरी जो कहते हैं ना स्टोरी बोर्डिंग, या हम लोग उसको बोलते हैं फ्लो चार्ट, ऊपर में वो करके क्या करता है दिखाता है वो, तो इसको ये कह रहे हैं हम लोग यहाँ पर. यानी कि शो योर प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर एट अ माइक्रो लेवल, माइक्रो लेवल में उसको हम लोग करके दिखाता है वो. नेविगेशन डायग्राम क्या होता है, नेविगेशन डायग्राम हेल्प्स टू ऑर्गेनाइज अ प्रोजेक्ट. दैट मीन्स इट्स हेल्प्स टू ऑर्गेनाइज अ प्रोजेक्ट, नेविगेशन डायग्राम. सो इनसाइड द ऑर्गेनाइजिंग फीचर्स टू मेन थिंग्स वी आर गोइंग टू डू, वन इज नेविगेशन डायग्राम, अदर वन इज फ्लो चार्टिंग. सो फ्लो चार्टिंग क्या होता है, ये एक ऐसी फैसिलिटी जो होती है ऑथरिंग टूल्स में जो हमारा मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट का शोकेस बना करके माइक्रो लेवल में हमें दिखाता है, और नेविगेशन टूल्स जो होता है हमारा प्रोजेक्ट को ऑर्गेनाइज करके दिखाता है. सो दीज आर द टू बेसिक थिंग्स वी आर गोइंग टू डू अंडर ऑर्गेनाइजिंग फीचर्स ऑफ अ मल्टीमीडिया ऑथरिंग टूल्स. नेक्स्ट वी हैव विजुअल प्रोग्रामिंग विथ आइकन. यानी कि हमें जो भी, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हमें प्ले करना है या हमें स्टॉप करना है या पॉश करना है तो सभी चीज़ के लिए क्या है, विजुअली आइकन वहाँ पर दिखता है जिस आइकन को क्लिक करके हम लोग काम कर सकते हैं. दैट इज कॉल्ड विजुअल प्रोग्रामिंग विथ आइकन और ऑब्जेक्ट. सो इट इज़ द सिंपलेस्ट एंड इजिएस्ट ऑथरिंग प्रोसेस विच हेल्प्स टू प्ले द साउंड
जस्ट फॉर वन क्लिक। प्रोग्रामिंग स्क्रिप्चर क्या होता है हमारा? प्रोग्रामिंग विथ स्क्रिप्चर, स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज, यानी कि कभी कभी कोई ऐसा हमारे पास ऑथरिंग टूल्स होते हैं जिसमें हमें ये अलाउ करता, ऑफर करता है कि हम उसमें अपने स्क्रिप्ट को डालें और उसके अंदर में इस फीचर्स को डेवलप कर सके जो उसके अंदर में नहीं था। सो ऑथरिंग सॉफ्टवेयर ऑफर्स द एबिलिटी टू राइट स्क्रिप्ट टू द सॉफ्टवेयर टू बिल्ड फीचर्स दैट आर नॉट सपोर्टेड बाय द सॉफ्टवेयर इटसेल्फ। जो सॉफ्टवेयर जो में वो सपोर्ट नहीं कर पा रहा था तो हम लोग स्क्रिप्टिंग करके उसको हम लोग उस योग बना सकते हैं। दैट इज कॉल्ड प्रोग्रामिंग विथ स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज। सो ये हमारा क्या है? ऑथरिंग टूल्स है जो हमें मदद करता है। डॉक्यूमेंट डेवलपमेंट टूल्स, डॉक्यूमेंट डेवलपमेंट टूल्स क्या होता है यहाँ पर? इस तरह का टूल्स का इस्तेमाल करके हम अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स, जो भी टेक्स्ट है या फॉर्मेट है उसको हम लोग अलाइन कर पाते हैं, फॉर्मेटिंग कर पाते हैं अच्छा से। तो ये जो हमारा टूल्स हमें मदद करता है हाउ टू डॉक्यूमेंट, हाउ टू फॉर्मेट, हाउ टू डायरेक्ट एंड हाउ टू डू द हाइपर टेक्स्ट, हाउ टू यूज द हाइपर टेक्स्ट कॉन्सेप्ट विद द मल्टीमीडिया फाइल। सो बाई यूजिंग दिस टूल्स वी आर एबल टू डू द हाइपर टेक्स्ट लिंक ऑप्शन। हाइपर टेक्स्ट क्या होता है? यानी कि उस टेक्स्ट पर क्लिक करने पर दूसरे जगह, दूसरे प्लेटफॉर्म पर हमको ले जाने का उसके पास वो क्षमता होता है। नेक्स्ट वी हैव इंटरैक्टिव फीचर्स। सो इंटरैक्टिव फीचर्स क्या होता है? इम्पावर एंड यूजर टू कंट्रोल द कंटेंट एंड फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन ऑफ द प्रोजेक्ट। दैट मीन्स इट्स इम्पावर टू कंट्रोल द कंटेंट एंड फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन ऑफ द प्रोजेक्ट। इट्स हेल्प दैट, इट्स मीन्स दैट इट्स एंड यूजर को ये मदद करता है, योग बनाता है। सो ऑथरिंग टूल्स में प्रोवाइड वन और मोर लेवल्स ऑफ इंटरैक्टिविटी। प्लेबैक फीचर्स, दिस फीचर्स रियली वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज व्हेन वी आर गोइंग टू डू एनी मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट देन वी हैव टू चेक आफ्टर इट स्टेप्स। सो दिस प्लेबैक फीचर्स इज रिक्वायर्ड। Here it's mentioned that when we are developing multimedia project, we will continuously assembling element tools and testing to see how the assemble looks like. That is called playback features. So that will be only done by the playback features. Supporting video for the window, that means it is also very necessary. So our file should be support with the window to play. So video are the right medium for our project which store on the hard disk. So authoring software has the ability to support the multimedia elements like video for window. So we have to support the, our video should must support window. That means our video should must work or run over the window. Hypertext kya hota hai? Wo to already humne explain kar chuke lekin fir se ek bar bata rahe hain. So hypertext is a capability can be used to link graphics, animation and other text. So it's a link which connect with the graphics, animation or other text by using hypertext, and it is very much needed in the field of multimedia. Cross platform capability, that means ek jagah par hum ek window par hum kaam kar rahe hain तो हम दूसरे विंडो पर भी हम इस मल्टीमीडिया का एप्लीकेशन को हम लोग वर्कआउट कर सकते हैं। रन टाइम प्लेयर फॉर डिस्ट्रीब्यूशन। सो ये क्या कहता है? रन टाइम सॉफ्टवेयर इज ऑफन यूज्ड इन ऑथरिंग सॉफ्टवेयर टू एक्सप्लेन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ योर फाइनल प्रोजेक्ट बाय पैकिंग प्लेबैक सॉफ्टवेयर। सो हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं हम लोग ऑथरिंग टूल्स के फीचर्स के अंदर में। इंटरनेट प्लेएबिलिटी, डियर फ्रेंड्स, इट इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट फीचर ऑफ द मल्टीमीडिया ऑथरिंग टूल्स। जो हमारा मल्टीमीडिया फाइल जो होते हैं वो हमारा क्या है? वेब पेज पर ही प्ले होना चाहिए। फॉर दैट आवर जो फाइल जो है उसको हम लोग क्या करना पड़ता है? कन्वर्ट देयर आउटपुट सो दैट इट कैन डिलीवर विद द कंटेंट ऑफ HTML एंड DHTML, दोनों के द्वारा हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं।
Next we have multimedia authoring tools classification. We have multimedia authoring tools classification. You have to see the authoring tools classification. In authoring tools, multimedia authoring tools classification, we have four types. We have to see one by one. First one is card or page based authoring tools. First one is card or page based authoring tools. Second, we have icon based or event driven authoring tools. Third, we have time based authoring tools. And last, we will see object oriented authoring tools. So this one by one we are going to be see here. So inside the multimedia authoring tools classification, we have four types. And the first is card or page based authoring tools. So in card or page based authoring tools, in this authoring system, elements are organized as a page or a stack of cards. Dear students, please try to understand here. In this type of authoring tools, elements are organized as a pages of a book or a stack of card. That means in this authoring tools, we are कह रहा है इसमें कि इन बुक एंड स्टैक्स आर थाउजेंड्स ऑफ पेजेस एंड यानी कि एक बुक में थाउजेंड्स ऑफ पेजेस होते हैं या और एक स्टैक्स में थाउजेंड्स ऑफ कार्ड्स होते हैं. ठीक उसी तरह से हमारा जो मल्टीमीडिया जो फाइल होते हैं उसमें बहुत सारे कंटेंट होते हैं, लेकिन सभी को हम लोग इंडिविजुअली दिखाना है. यानी कि यहाँ पर मेंशन किया लास्ट पॉइंट को, काइंडली जस्ट सी हियर that these tools are best used when the bulk of your content consists of elements that can be viewed individually. These tools are best used, isko best way mein hum log use karte hain, when the bulk of your content consists of elements that can be viewed individually. Ya agar hum apne फाइल को, मल्टीमीडिया फाइल जो हमारा है उसमें बहुत सारे कंटेंट्स है, बहुत सारे एलिमेंट्स है, लेकिन उसको हम लोग एक एक करके इंडिविजुअली अगर हम लोग डिस्प्ले करवाना चाहते हैं, देन वी हैव टू गो विथ कार्ड और पेज बेस्ड ऑथरिंग टूल्स. फॉर एग्जांपल, द पेज ऑफ ए बुक और अ फाइल कार्ड इन अ कार्ड फाइल. यानी कि बुक का एक एक पेज जैसे हम लोग रेफर करते हैं, ठीक उसी तरह से हमारा मल्टीमीडिया जो ये जो होती है मल्टीमीडिया फाइल में जो ए हमारा जो ऑथरिंग टूल्स है कार्ड और पेज बेस्ड में, हम लोग उसी तरह से हम लोग एक एक करके हम इंडिविजुअली हम लोग देखते हैं. लास्ट पॉइंट इसमें कहता है, इन द ऑथरिंग सिस्टम यू कैन ऑर्गेनाइज पेज और कार्ड इन द सीक्वेंस मैनर. क्या है? इन द ऑथरिंग सिस्टम यू कैन ऑर्गेनाइज पेज और कार्ड इन द सीक्वेंस मैनर. यानी कि सीक्वेंस मैनर में हम अपने पेजेस को और कार्ड को अरेंज या ऑर्गेनाइज कर सकते हैं. ठीक उसी तरह से अगर हमारे पास एक मल्टीमीडिया फाइल है, उसको हर पेज को हमको एक सीक्वेंस ऑर्डर में हमें ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा. एवरी पेज ऑफ द बुक में कंटेन मेनी मल्टीमीडिया एलिमेंट्स लाइक साउंड्स, वीडियो एंड एनिमेशन. सो यही चीज़ बताया जाता है पेज बेस्ड ऑथरिंग टूल में. सो हियर वन थिंग वी हैव दैट इज कॉल्ड हाइपरलिंक. सो हाइपरलिंक इज अ लिंक विच हेल्प अस टू गो टू नेक्स्ट और अदर पेज फ्रॉम वन पेज टू अनदर. यानी कि एक पेज से दूसरे पेज पर हम लोग उसको क्लिक करने से हम लोग इजिली जा सकते हैं. सो यही चीज़ हम लोग इसमें देखना था पेज बेस्ड ऑथरिंग टूल्स में. यानी कि पेज बेस्ड ऑथरिंग टूल्स ये ऐसा ऑथरिंग टूल्स है जहाँ पर हम अपने मल्टीमीडिया फाइल को इंडिविजुअली पेज बाय पेज करके हम लोग दिखलाना चाहते हैं, वहाँ पर हमारे लिए ठीक है.
Some of the example of card or page based tools are HyperCard, Toolbook, PowerPoint and SuperCard. So these are the example of page tool or card tool. So HyperCard is there, Toolbook is there, PowerPoint is there, SuperCard is there. Advantage. Advantage means following are the advantage of card based authoring tools. क्या इसका एडवांटेज है? पेज बेस्ड और कार्ड बेस्ड ऑथरिंग टूल्स का पहला एडवांटेज ये है कि क्या है, इजी टू अंडरस्टैंड. वन स्क्रीन इज इक्वल टू वन कार्ड और वन पेज, एज आई टोल्ड यू ड्यूरिंग द डेफिनेशन इटसेल्फ. इजी टू यूज दिस टूल्स प्रोवाइड टेम्पलेट एंड शॉर्ट डेवलपमेंट टाइम. द लास्ट वन इज कॉल्ड शॉर्ट डेवलपमेंट टाइम. Next we have disadvantage. Inside the disadvantage we have two points. Some run only one platform, यानी कि कभी कभी एक ही platform पर ये काम करता है, दूसरे system पर हम उसको काम करना चाहेंगे तो नहीं होता है. Tools not as powerful as equivalent standalone. Powerful नहीं है tools. So these are the basic disadvantage of card or page based authoring tools. Next we have icon based or event driven authoring tools. So icon based authoring tools give a visual programming approach. It gives a visual programming approach. So dear friends, icon based or event driven authoring tools give a visual programming approach to organize and present multimedia file. That means visually we are able to see like icons. First you build a structure or flowchart of events, task and decisions by dragging appropriate icon from a library. That means kya keh raha hai, first you build a structure or flow chart of event, task and decisions by dragging appropriate icon from a library. Each icon does a specific task and different from other. यानि प्रत्येक icon जो होता है उसका अपना specific task होती है और वो दूसरे से अलग होता है. So these are the main points under the icon based or event driven authoring tools. सो आइकन बेस्ड में क्या होता है, विजुअली प्रोग्रामिंग अप्रोच होता है, यानी कि प्रत्येक आइकन का अपना एक स्पेसिफिक टास्क होती है और वो सब अपने आपस में हर आइकन एक दूसरे से क्या होता है, डिफरेंट होता है. इसका एग्जांपल जैसे हमने बोल रहे हैं प्ले अ सॉन्ग, सो वी हैव टू क्लिक वन क्लिक ऑन द प्ले बटन आइकन एंड द सॉन्ग विल बी प्ले. नेक्स्ट पॉइंट इट सेज दैट flowchart graphically display the project logic. Flowchart graphically display the project logic. When the structure is built, you can add your content, graphic, animation, video or sound. That means when the structure is built, you are able to add our multimedia components like text, graphic, animation, video and sound. A non-technical multimedia authors can also build sophisticated application without scripting using icon-based authoring tools. So this is one of the best authoring tools. So icons are mostly there. So with the help of icon, we can easily perform the task. Some of the example of the icon-based authoring tools are AuthorWare Professional, Icon Author. Next we have advantage of icon based authoring tools. What is the basic advantage? Clear structure, easy editing. That means by using this tools we will get a clear structure of the multimedia file and we can easily edit and update. Disadvantage means difficult to learn.
it's not easy to adopt and understand. It's difficult, and other side, it's expensive also. So compared to the page-based authoring tools, icon-based authoring tools is difficult as well as expensive. I hope it is clear, both tools. Next we have time-based authoring tools. Time-based authoring tools having main focus on time. That means time-based authoring tools allow the designer to arrange various elements and events of the multimedia project along with well-defined timeline. That means when we are going to do multimedia project, so each element of the multimedia project along with define a time along with it. That means हर एक एलिमेंट का जो हम लोग क्या करते हैं, एक टाइम लाइन से हम लोग डिफाइन कर देते हैं उसको. बाई टाइम लाइन वी सिंपली मीन द पैसेज ऑफ टाइम. सो बाई यूजिंग द टाइम बेस्ड ऑथरिंग टूल्स वी आर एबल टू डू द मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट एंड इन दिस ऑथरिंग टूल्स we are able to define the time for each element of the multimedia project. next point says that the speed at which this transition occurs can also be accurately controlled. यानी कि स्पीड एट विच दिस ट्रांजिशन अकर्स ऑल्सो कैन बी एक्यूरेटली कंट्रोल्ड. यानी कि इसको हम लोग कंट्रोल कर लेते हैं. सम ऑफ द एग्जाम्पल ऑफ टाइम बेस्ड ऑथरिंग टूल्स आर माइक्रोमीडिया डायरेक्टर, माइक्रोमीडिया फ्लैश. सो दीज आर द टू बेस्ट एग्जाम्पल फॉर द टाइम बेस्ड ऑथरिंग टूल्स इन दिस ऑथरिंग टूल्स इन दिस माइक्रो मल्टीमीडिया authoring tools. We are using this software and we are able to do the multimedia project. So time based authoring tools के अंदर में हमारे पास दो example हैं, micromedia है flash and micromedia director. So these are the two important tools comes under the time based authoring tools. Advantage of time-based authoring tools. So first advantage, good for creating animation. It says that good for creating animation. यानी कि time-based authoring tools is good for creating animation. If you want to create animation, then we have to go for the multimedia authoring tools. Next we have branching user control interactive facilities. So these are the two main advantages of the time based authoring tools. Then what are the side effect or what are the disadvantages of using the time based authoring tools? It's expensive in nature. The file will be large size and steep learning curve to understand various features. So these are the three main disadvantages of time based authoring tools. I hope it is clear. So dear friends, time based authoring tools में हम लोग क्या करते हैं, हमारा जो multimedia project होता है उस project का हर element को हम लोग timeline के साथ हम लोग define करते हैं. यानी कि हर element का अपना एक timeline हम लोग define करते हैं. ये हमारे दो तरह का इसका एग्जाम्पल है, माइक्रोमीडिया डायरेक्टर एंड माइक्रोमीडिया फ्लैश. दीज आर द टू एग्जाम्पल फॉर द टाइम बेस्ड ऑथरिंग टूल्स. देन एडवांटेज वी हैव ऑलरेडी सीन दैट एडवांटेज में हम लोग देखा ये एनिमेशन को क्रिएट करने में बहुत मदद करता है. ब्रांचिंग यूजिंग कंट्रोल इन अट्रैक्टिव फैसिलिटीज इसका बहुत अच्छा है.
लेकिन इसका डिसएडवांटेज ये है टाइम बेस्ड ऑथरिंग टूल का कि एक्सपेंसिव होती है, लार्ज फाइल साइज होता है और स्टीप लर्निंग कर्व होती है. सो दीज आर द डिसएडवांटेज ऑफ यूजिंग टाइम बेस्ड ऑथरिंग टूल. नेक्स्ट वी हैव ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड ऑथरिंग टूल्स. इन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड ऑथरिंग टूल्स वी आर, इसमें क्या करता है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड ऑथरिंग टूल सपोर्टेड एनवायरनमेंट बेस्ड ऑन ऑब्जेक्ट, यानी कि बेस्ड ऑन ऑब्जेक्ट द एनवायरनमेंट सपोर्टेड बेस्ड ऑन ऑब्जेक्ट एंड ईच ऑब्जेक्ट हैविंग टू बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स. और प्रत्येक ऑब्जेक्ट का दो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, एक एट्रीब्यूट्स एंड दूसरा बिहेवियर. सो दीज आर द टू बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड ऑथरिंग टूल्स. सो एट्रीब्यूट क्या होता है, एट्रीब्यूट रेफर्स टू द बिल्ट इन कैरेक्टर्स ऑफ एन ऑब्जेक्ट. बिल्ट इन कैरेक्टर यानी कि उसके अंदर में जो पाया जाता है. फॉर एग्जाम्पल इफ यू कंसिडर कलर टीवी, देन वॉट इज द एट्रीब्यूट ऑफ द कलर टीवी, क्या क्या हो जाएगा उसका एट्रीब्यूट, क्योंकि एट्रीब्यूट क्या होता है, बिल्ट इन कैरेक्टरिस्टिक्स जो बिल्ट होता है उसके अंदर में ऑलरेडी रहता है. तो कलर रिसीवर, वॉल्यूम कंट्रोल, पिक्चर कंट्रोल, ये सब क्या है, एट्रीब्यूट ऑफ अ कलर टीवी, दैट इज ओ बिल्ट इन है, यानी कि उसमें बिल्ट करके दिया गया है, इन बिल्ट जिसको हम लोग कर सकते हैं. कलर रिसीवर, वॉल्यूम कंट्रोल, पिक्चर कंट्रोल, रिमोट कंट्रोल यूनिट, 128 चैनल्स. सो दीज आर द एट्रीब्यूट ऑफ द कलर टीवी. सो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड ऑथरिंग टूल्स में क्या होता है, हम लोग क्या होता है, ये टूल्स सपोर्ट एनवायरनमेंट बेस्ड ऑन ऑब्जेक्ट, यानी कि ये किस पर एनवायरनमेंट बेस्ड क्या करता है, बेस्ड ऑन ऑब्जेक्ट, यानी कि कौन सा सपोर्ट एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट को सपोर्ट करता है बेस्ड ऑन ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बेसिस पर काम करता है. ईच ऑब्जेक्ट हैज टू कैरेक्टरिस्टिक, दो कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, एट्रीब्यूट एंड बिहेवियर. सो एट्रीब्यूट क्या होता है, बिल्ट इन कैरेक्टरिस्टिक्स होता है किसी भी ऑब्जेक्ट का. जैसे हमने कलर टीवी लिया तो उसका एट्रीब्यूट क्या हो जाएगा, कलर रिसीवर, वॉल्यूम कंट्रोल, पिक्चर कंट्रोल, 128 चैनल एंड रिमोट कंट्रोल यूनिट. सो दीज आर द बेसिक एट्रीब्यूट्स ऑफ द कलर टीवी. आई होप इट इज क्लियर फॉर यू. नेक्स्ट वी हैव अ बिहेवियर ऑपरेशन. बिहेवियर ऑपरेशन, द बिहेवियर और ऑपरेशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट रेफर्स टू इट्स एक्शन, दैट मीन्स एक्शन, उसका एक्शन पर. सो यहाँ पर दो चीज़ को समझिएगा, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड ऑथरिंग टूल्स में हम लोग ऑब्जेक्ट के कैरेक्टरिस्टिक्स पर हम लोग काम करते हैं. ऑब्जेक्ट का दो कैरेक्टरिस्टिक्स मेन होता है, एट्रीब्यूट और बिहेवियर. एट्रीब्यूट जो होता है वो बिल्ट इन होता है, वो यानी कि उसमें बिल्ट इन कैरेक्टरिस्टिक जिसको बोलते हैं उसमें ऑलरेडी पाया जाता है. और बिहेवियर क्या है, जो हमारा रिफ्लेक्ट करता है, एक्शन के थ्रू हमें पता चलता है. फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग टीवी को ले रहे हैं, कलर टीवी को, तो हमको उसको स्विच ऑन करेंगे तो हमें कुछ उसका एक्शन दिखेगा, अगर हम उसको स्विच ऑफ करेंगे फिर हमें कुछ एक्शन दिखेगा. सो दीज आर द बिहेवियर और ऑप्शंस ऑफ द ऑब्जेक्ट. सो दीज आर द टू बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एन ऑब्जेक्ट. सो इन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड ऑथरिंग टूल्स क्या होता है, सपोर्टिंग एनवायरनमेंट बेस्ड ऑन द ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बेसिस पर हमारा यहाँ पर काम होती है. और हर ऑब्जेक्ट का दो कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, एट्रीब्यूट एंड बिहेवियर. एट्रीब्यूट टॉक्स अबाउट बिल्ट इन कैरेक्टरिस्टिक्स एंड बिहेवियर टॉक्स अबाउट एक्शन. जैसे हमने टीवी का लेकर के हमने आपको एग्जाम्पल के द्वारा हमने समझाने का कोशिश किया. आई होप इट इज क्लियर फॉर यू. सो लेट्स रिकॉल फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ दिस लेक्चर सेशन. तो इसमें हमने शुरू में क्या हमने देखा कि मल्टीमीडिया ऑथरिंग टूल्स क्या होते हैं. सो मल्टीमीडिया ऑथरिंग टूल्स का हमने डेफिनेशन देखा, उसमें हमने एक बात को आपके सामने हमने रखा कि ये प्रोसेस है जिसके द्वारा हम लोग असेंबल करते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ मल्टीमीडिया कंपोनेंट का, समझ रहे हैं. दूसरी बात हमने ये देखा कि ये टूल्स के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, एक प्लेटफॉर्म को क्रिएट करते हैं जहाँ पर हम लोग डिफरेंट एलिमेंट को कंबाइन करते हैं टू मेक अ मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट.
थर्ड पॉइंट को हमने इसमें ये देखा था कि ए डेवलपर को योग बनाता है टू डेवलप इनेबल्स द डेवलपर टू क्रिएट इन अट्रैक्टिव प्रेजेंटेशन बाय कंबाइनिंग मल्टीमीडिया कंपोनेंट्स. सो दीज आर द मल्टीमीडिया कंपोनेंट्स. देन वी हैव गॉन थ्रू फीचर्स ऑफ द मल्टीमीडिया. इन दैट एडिटिंग फीचर्स वी डिस्कस्ड, ऑर्गेनाइजिंग फीचर्स वी डिस्कस्ड. सो वी हैव मेनी फीचर्स वन बाय वन वी डिस्कस्ड हियर. देन फाइनली वी टच द क्लासिफिकेशन ऑफ द ऑथरिंग टूल्स. इन दिस वी कवर फोर कार्ड बेस्ड और पेज बेस्ड ऑथरिंग टूल्स, जिसमें हम लोग इंडिविजुअली अगर हमें काम करना है, दैट मीन्स हम कह सकते हैं कि अगर हमारा मल्टीमीडिया एक प्रोजेक्ट है, उसको हम लोग इंडिविजुअली अगर हमको रेफर करना है या डिस्प्ले करवाना है, देन वी आर एबल टू वर्क विद द पेज बेस्ड और कार्ड बेस्ड ऑथरिंग टूल्स. इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज हमने देखा. नेक्स्ट वी हैव गॉन थ्रू आइकन बेस्ड. ए विजुअल प्रोग्रामिंग अप्रोच है, जो हम लोग विजुअली हम लोग उसको देख सकते हैं, आइकन के थ्रू हम लोग समझ सकते हैं, और सब कुछ हर आइकन का स्पेसिफिक टास्क होती है और सब एक दूसरे से डिफरेंट होता है ऑपरेशन परफॉर्म करने में. तो इसमें हम लोग ग्राफिकली क्या होता है, द फ्लो चार्ट ग्राफिकली डिस्प्ले द प्रोजेक्ट लॉजिक, यानी कि हम लोग फ्लो चार्ट कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करते हैं यहाँ पर, जो हमें प्रोजेक्ट का लॉजिक को ग्राफिकली क्या कर देता है, वो डिस्प्ले कर देता है. एंड देन फाइनली व्हेन द स्ट्रक्चर इज बिल्ट वी यू कैन ऐड ऑल द कॉम्पोनेंट्स ऑफ द मल्टीमीडिया. सो दिस इज द अदर वे वी हैव डिस्कस्ड. वी डिस्कस्ड टाइप्स, सम एग्जाम्पल, एंड देन एडवांटेज डिसएडवांटेज. देन फाइनली वी टच द टाइम बेस्ड ऑथरिंग टूल्स. इन टाइम बेस्ड ऑथरिंग टूल्स आई मेनली फोकस ऑन टाइम. दैट मीन्स इट्स मल्टीमीडिया एलिमेंट्स एसोसिएटेड विद अ वेल डिफाइंड टाइम लाइन. सभी टाइम लाइन से क्या होता है, एसोसिएटेड होता है. स्पीड एट विच दिस ट्रांजिशन अकर एक्यूरेटली कंट्रोल्ड, जो हम लोग कह सकते हैं. दिस टूल्स आर बेस्ट यूज फॉर द सीयर प्रोजेक्ट वेयर एन इंफॉर्मेशन फ्लो कैन बी डायरेक्ट फ्रॉम बिगिनिंग टू एंड लाइक मूवी. जैसे हम लोग मूवी बनाते हैं, एनिमेशन मूवी, तो हम लोग मल्टीमीडिया का कॉन्सेप्ट यूज करके इस्तेमाल करते हैं. उसमें हम लोग टाइम बेस्ड ऑथरिंग टूल्स का बहुत ज़्यादा यूजेस करते हैं. इसके अंदर में हमने दो तरह का देखा, एग्जाम्पल में माइक्रोमीडिया डायरेक्टर और माइक्रोमीडिया फ्लैश. ये दो तरह का हमारा टाइम बेस्ड ऑथरिंग टूल्स है जिसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं. फिर हमने एडवांटेज और डिसएडवांटेज इसका देखा. फाइनली वी टच्ड ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड ऑथरिंग टूल्स. इसमें हमने जो ये ऑथरिंग टूल्स हमारा किस पर बेस्ड होता है, बेस्ड ऑन ऑब्जेक्ट होता है. और हर ऑब्जेक्ट का दो कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, एक होता है एट्रीब्यूट और दूसरा होता है बिहेवियर. एट्रीब्यूट मीन्स बिल्ट इन कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, बिहेवियर मीन्स एक्शन, दैट मीन्स वट एक्शन वी आर टेकिंग, जो होता है एक्शन परफॉर्म होता है उसके बारे में हम लोग देखते हैं. दोनों हमने एग्जाम्पल के थ्रू आपके सामने एक्सप्लेन किया. आई होप इट इज़ क्लियर फॉर यू. हमने कोशिश किया है आपको इसको आसानी से तरीका से रखने के लिए. आई होप इट दिस वीडियो लेक्चर इज यूजफुल फॉर यू. थैंक यू.